गाइस तो स्वागत है हमारा नए ब्लॉग में। मैं अभी उठा हूँ, जल्दी से नहा लेता हूँ। गाइस इस वीडियो लास्ट तक देखना, काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला हो। हम पैसे लेने जाए, पानी तो इधर ला के रखे हैं। गाइस जल्दी से मैं अभी कपड़े वकड़े उतार लेता हूँ, उसके बाद नहाता हूँ। फटाफट रेडी हो। पानी तो बहुत ज़्यादा गर्म है, ठंडी के टाइम में गर्म पानी ही बहुत अच्छा है। तो गाइस पानी कितना मस्त। तो मैं नहा लिया, अभी गरम गरम चाय पी लेता हूँ ताकि ठंड ना लगे। चाय पीने के बाद अभी खाना खा लेता हूँ। जब तक मैं खाना खा रहा हूँ वीडियो को लाइक कर देना। तो मैं चाय पी के अभी खाना खा रहा हूँ।